नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि भारतीय रेलवे कब से पटरियों पर दौड़ना शुरू करेगी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 21 दिन का लॉकडाउन लगाया गया। उस वजह से सारी ट्रेनें 14 अप्रैल तक रद्द कर दी गई हैं। लेकिन दोस्तों, एक अच्छी खबर ये आ रही है कि 15 अप्रैल से हो सकता है कि देश में लॉकडाउन हट जाएगा और भारतीय रेलवे फिर से अपनी पटरियों पर दौड़ने लग जाएगी। और दोस्तों, जो लोग फंसे हुए हैं मज़दूर, उन्हें अपने घर जाने का वापस मौका मिल सकेगा। दोस्तों, एक और अच्छी खबर ये आ रही है कि देश में कोरोना वायरस के पीड़ितों की संख्या में कुछ कमी आई है। उस वजह से भी हमारे देश में लॉकडाउन अब हटाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अभी भी घर में ही रहें अपने, और अपने परिवार वालों के साथ सुरक्षित रहें। क्योंकि अभी भी दोस्तों, बाहर निकलना कहीं से भी खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि कोरोना वायरस की चपेट में कोई भी आ सकता है। धन्यवाद।